तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक होगा आपका हमारे चैनल में। तो आज हम आपके लिए ले आए हैं इंटेक्स का वेट सेट स्विमिंग पूल, जो कि ये है यार। इसमें मतलब बच्चे भी नहा सकते हैं और बड़े भी नहा सकते हैं। ये 4x10 का है और ये 3+ है, तो मतलब ज़्यादा छोटे बच्चे भी नहा सकते हैं इसमें। तो इधर आइए, कैमरामैन स्टेप्स दिखाएंगे आपको। ये देख सकते हो। ये ऐसे मतलब इसको खोल लेंगे, फिर इसको मतलब बिछाएंगे, फिर इसमें पानी भर सकते हैं और ऐसे गिरा भी सकते हैं। तो चलो अब इसको खोलते हैं। तो खोल दिया है अभी। तो इधर आ जाइए कैमरामैन, नीचे उतर रही है इस पर दिखाइए। ठीक है भाई, ये है ब्रो, देख सकते हो। तो इसको ऐसे खोलते हैं। तो ये इसका डिब्बा है और ये है वो चीज़, और इसके साथ एक ये आया, ये देख सकते हो, इसमें स्टेप्स है। ठीक है, ऐसे अगर ये थोड़ा सा नीचे से फट जाता है तो आप इसके ऊपर ये इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है ना। तो चलो आपको पहले खोल के दिखा देते हैं कैसा है। खुलता भी मुश्किल से है यार। रुक जाओ, 2 मिनट बंद करो। तो हेलो गाइस, ये कुछ ऐसी फ्रेम में है। यहाँ पर मतलब बच्चों के लिए छोटे छोटे ये भी बने हुए हैं, बढ़िया मज़ेदार। और ये देख सकते हो, इतना बड़ा हो जाता है। तो चलो इसमें पानी भरते हैं और दिखाते हैं आपको। तो हेलो गाइस, ये हमारा पूल भर चुका है। ये पानी चल रहा था यहाँ से, तो ये भर चुका है। अभी हम इसमें नहाएंगे ब्रो। तो अभी कपड़े चेंज करते हैं और अभी आपको मिलते हैं। तो गाइस, ये अपन पे चश्मा भी है, चश्मा पहन के इसके अंदर दिखेगा। ठीक है, तो उसका पहन लेते हैं। चश्मा पहन लिया गया है। अब अपना कूद मारेंगे। ओ मजा आ रहा है। अभी कैमरामैन अभी नहीं आएगा। कैमरामैन को जल्दी नहीं है। कैमरामैन की मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा अभी दोबारा। पहले तो मेरी बना, फिर मैं कैमरामैन की बनाऊंगा। इसमें डुबकी मार के देखते हैं। सेटिस्फाइंग एस्थेटिक। जाओ, 2 मिनट के लिए वीडियो रोक देते हैं क्योंकि इसमें स्टार्ट। यस, तो अभी इसमें डुबकी मारने वाले हैं अपन। चलो मारते हैं, स्टार्ट कर दो डुबकी। पर मेरी हाइट से तो छोटा ही है, मन नहीं कर रहा है, डर लग रहा है। मार दो। मार ली भाई, इतनी मार जाती है। अरे अभी तो मजाक चल रहा था, अभी मारते ऐसे डुबकी। ये होते गाइस इसकी डुबकी। अब कैमरामैन आने वाला है, पहले मुझे हाथ धोने पड़ेंगे, इसलिए टॉवल लेके आते हैं। चलो गाइस, अब ये है अपना कैमरामैन। ये जा रहा है पानी में, छपक छपक मछली गई पानी में, छपक छपक। ओह बल्कि मजा ले रहा है। इसकी हाइट का है पूल, ये देख सकते हो भाई। लेट के दिखा एक बार पूरा। लेटियो, हाँ लेट जा, आगे तक हो जा। हाँ लेट जा ना। लेट नहीं रहा गाइस, छोटा रहता है। हाँ देखो, इसकी पूरी हाइट का है। इसको तो मजे आ रहे होंगे, बट मेरे से तो छोटा है। चलो अपन भी पानी के अंदर छपक गए हैं। यहाँ पे मैं हूँ, यहाँ पे कैमरामैन है, यहाँ पे पार्टी हो रही है। गाइस, ये था अपना बढ़िया सा पूल।
तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, बाय कर दो भाई, बाय बाय बाय।